गर्मी भी है और बच्चे को सर्दी भी लगी है, ऐसे केस में आपको बच्चे का कैसे देखभाल करना चाहिए। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है क्योंकि मेरे बच्चे के साथ भी ऐसी चीज़ें अक्सर होती रही हैं। तो मैंने अपने बच्चे को कैसे संभाला है और क्या क्या चीज़ें की हैं सब के बारे में बताया है। इस वीडियो को काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल ट्विंस माय वर्ल्ड बेबी केयर पे बहुत बहुत स्वागत है। अभी का जो ये सीज़न चल रहा है, अगर ये ट्रांजिशन है, जैसे कि अगर फरवरी है तो आप विंटर सीजन से गर्मी के सीजन में एंटर कर रहे हैं, उसी तरह से अगर अक्टूबर नवंबर है तो आप गर्मी के सीजन से विंटर सीजन में एंटर करते हैं। तो जब भी मौसम का ट्रांजिशन होता है उस टाइम पे बच्चे या बड़ों सबको गले में सर्दी खांसी, आप खुद देख सकते हैं मेरी भी हालत अच्छी नहीं है, इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। तो अब ऐसे केस में अगर वो ठंडी है तो बहुत सारी चीज़ें आप उपाय लगा सकते हैं, लेकिन बच्चे को गर्मी भी ना लगे और उसकी सर्दी झटपट ठीक हो जाए तो आपको कुछ उपाय ज़रूर करना चाहिए। पहली चीज़ कि आपका बच्चा अगर छोटा है तो अगर नवजात शिशु है तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए कि बच्चे को अजवाइन की पोटली से सेक लगाना शुरू कर देना है। आप कोई और एक्स्ट्रा दवाइयाँ नहीं देना चाह रहे हैं, सिर्फ बच्चे को सर्दी है तो उसके लिए आप दवाइयाँ बच्चे को एक्स्ट्रा ना दें, क्योंकि उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर आप बहुत सारी दवाइयाँ इम्पोज कर देंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चा 1-2 दिन में ठीक हो जाएगा, लेकिन नेचुरल तरीके से अगर आप उसको हल्की फुल्की सर्दी है तो आप ऐसे ही भी ठीक कर सकते हैं, उसके लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन बच्चे को अगर ज़्यादा सर्दी है, उससे बच्चे को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो आप पेडियाट्रिशियन से या डॉक्टर से मिलके आप उसके लिए दवाइयाँ ले सकते हैं। पहली चीज़ कि बच्चे को अजवाइन की पोटली का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। उस अजवाइन की पोटली में आपको रखने हैं 2 से 3 कपूर, फिर 2 लौंग रखने हैं और कुछ जैसे थोड़े से आधे चम्मच के करीब आपको उसमें अजवाइन डालनी है। अजवाइन डालनी है और अच्छी तरह से उसको रब कर देना है। उसकी पोटली बना करके अच्छी तरह से रब कर देनी है और ऐसा कपड़ा लीजिए जो बिल्कुल सूती हो और थोड़ा सा पतला भी चलेगा, क्योंकि उसके जो अर्क है वो बच्चे के नाक के पास, गले के पास उसकी जो फ्रेग्रेंस होती है वो उसको जानी चाहिए। तो आप इस तरह से अजवाइन की पोटली बना सकते हैं और अच्छी तरह से उसको सेक लगा के, जैसे मान लीजिए कि आपके पास गर्म तावा पे या फिर गर्म आयरन पे आपने उसको रब कर दिया और अच्छी तरह से आप अपने हाथ पे देख लीजिए कि इतना बच्चा टॉलरेट कर सकता है कि नहीं। तो उसको गले पे सेक लगाना शुरू कर दीजिए, उसके सीने पे सेक लगाना शुरू कर दीजिए और हो सके तो गर्म तेल की मालिश कर सकते हैं। लेकिन अब रहा सवाल कि अब गर्मी आ गई है तो बहुत ज़्यादा गर्म तेल वगैरह का इस्तेमाल आप नहीं करना चाहोगे, तो ऐसे केस में अजवाइन की पोटली आपके लिए रामबाण उपाय है। आप इसको करके देखिए, डेफिनेटली बच्चे की सर्दी तुरंत से छूमंतर हो जाएगी। और खास करके बच्चे के तलवे पे, ये हथेली है, ये हथेली के ऊपर और पैर के तलवे के ऊपर भी आपको सेक लगाना ज़रूरी है, ताकि उसका अच्छा एब्जॉर्प्शन बच्चे को मिले और जो गर्मी की वजह से बच्चे का कफ निकलता जाए। लेकिन कोशिश ये करिए कि उसके साथ ही साथ नेज़ो क्लियर ड्रॉप ज़रूर बच्चे को देते जाए, क्योंकि बच्चे का अगर नींद डिस्टर्ब होगी उसकी, जैसे कि अगर बच्चे को नाक में अगर उसका बार बार जाम हो रहा है, उसको नींद डिस्टर्ब होगी तो बच्चा बहुत चिड़चिड़ा हो जाएगा। तो नेज़ो क्लियर, आप कोई भी सलाइन वाटर होती हैं, बहुत सारी ब्रांड्स की अवेलेबल होती हैं, लेकिन नेज़ो क्लियर मैंने इस्तेमाल किया है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अच्छी तरह से आप देखिएगा कि बच्चे की झटपट नाक भी खुल गई है और बच्चे की सर्दी जल्दी से जल्दी दूर हो गई है। अब अगर आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है तब आपको क्या करना चाहिए, तो 1 साल के बड़े बच्चे के साथ होता क्या है कि आप बच्चे को मालिश भी कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो अदरक उबाल करके, पानी में अदरक को उबालना है आपको या अजवाइन को उबालना है और उसको 2 से 3 चम्मच आपको बच्चे को घुट-घुट करके पिलाना है। आपको अच्छा नहीं लगेगा, बच्चे को अच्छा नहीं लगेगा कि ये क्या अदरक पिला रहे हैं, हम लोग बड़े हैं तो फिर पी सकते हैं, बच्चे कैसे पिएंगे। लेकिन अगर आप बच्चे को 4 चम्मच भी अदरक का पानी 3 टाइम अगर दे रहे हैं, मॉर्निंग में, फिर दोपहर में और शाम में, तो आप देखिएगा कि बच्चे की गले की घरघराहट दूर हो रही है, बच्चे की सर्दी दूर हो रही है और 2 से 3 दिन के अंदर आपको सर्दी में बहुत आराम मिलेगा। और बच्चे की अगर बहुत ज़्यादा रनी आइज़ है, अगर उसको आँख पूरा उसका बहुत ही ज़्यादा उसके आंसू आ रहे हैं या फिर नोज़ ज़्यादा ये हो रहा है, तो उस टाइम पे भी आप नेज़ो क्लियर इस्तेमाल कर सकते हैं और उसकी आँख को भी हल्का हल्का सेक सकते हैं। जैसे अजवाइन की जो पोटली मैंने बताई, तो हल्का हल्का नॉर्मल भी कपड़े से आप उसकी उसको सेक लगा सकते हैं। उससे भी आप देखिएगा कि बच्चे को बहुत राहत मिलती है। और प्रॉपर तरह से ड्रेसिंग भी ज़रूर कराइए। अब होता क्या है कि हम सोचते हैं कि अब तो गर्मी आ गई है तो चलो एक टी-शर्ट में काम चल जाएगा, लेकिन मौसम के हिसाब से अगर मौसम अलाउ कर रहा है कि बच्चे को इनर वियर ज़रूर पहनाना चाहिए, तो आप बच्चे को जो वार्म इनर वियर होता है
उस तरह की चीज़ें पहनाने के बाद ही आप टी शर्ट पहनाइए, क्योंकि प्रॉपर तरीके से अगर बच्चे को अगर आप ड्रेसअप करते हैं तो ठंडी हवाओं का असर बहुत ज़्यादा नहीं पड़ता है। क्योंकि अगर गर्मी कितनी भी आ रही है लेकिन एक कपड़े से काम नहीं चलेगा, क्योंकि पूरी तरह से समर नहीं है और पूरी तरह से विंटर नहीं है। तो आप एक इनर का इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी बच्चा काफ़ी रिलैक्स फील करेगा। और आप देखिएगा कि ये अजवाइन की पोटली और अदरक का पानी आपके लिए बहुत ही बेस्ट उपाय है। अगर आपका बच्चा अदरक पीने से इनकार करता है तो उस ड्रिंक पे आप अच्छी तरह से उसमें हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो फिर आप तुलसी को उबाल दीजिए पानी के अंदर और उसमें आप 1 चम्मच हनी मिला सकते हैं और तब बच्चे को दे सकते हैं, ताकि वो मीठा लगेगा तो बच्चे को काफ़ी आराम फील होगा। या तो फिर आप कच्ची हल्दी को भी अच्छी तरह से उबाल सकते हैं पानी में, और उसके भी अर्क को अगर आप चाहें तो उसके अंदर गुड़ भी डाल सकते हैं, क्योंकि गुड़ में अच्छी एनर्जी होती है। आप बच्चे को दीजिएगा तो बच्चे की सर्दी कम हो जाएगी और बहुत हद तक राहत मिलेगी। तो मैंने ये सारी चीज़ें करके देखी हुई है और बच्चे को राहत मिलती है। लेकिन हाँ, ये बात अलग है कि मेरे बच्चे चाहते नहीं हैं, तो मैं सोचती हूँ कि चलो ये नहीं चाहते हैं, ये नहीं कर रहे हैं, तो मैं फालतू का एफर्ट क्यों करूँ। उनको सीधे मैं जो डॉक्टर ने जो प्रिस्क्राइब किए होते हैं वो सारी मैं अगर उनको जो शैशे आते हैं, जो बहुत सारी जो बच्चों की दवाइयाँ आती हैं वो मैं रखती हूँ और बच्चे को मैं दे देती हूँ। तो उससे क्या होता है कि मेरे बच्चे ठीक भी हो जाते हैं और मुझे एक्स्ट्रा ये सब चीज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन मैं जानती हूँ कि बहुत सारी दवाइयों का इस्तेमाल करके थोड़ा सा नुकसान तो होता ही होता है कहीं ना कहीं। लेकिन अगर बच्चों की सर्दी अगर हल्की फुल्की है, आपकी कंट्रोल में है, तो आप ये सारी चीज़ें करके आप 2 से 3 दिन के अंदर ही अपने बच्चे को ठीक कर सकते हैं। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें, और मुझे इंस्टाग्राम पर और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग ट्विंस बाइबल बेबी केयर।